हेलो दोस्तों, यहाँ आपको दिख रहा होगा हमारी स्क्रीन पे अस्ताखाइन DS सिरप, कोरेस DS सिरप। इनका रिजल्ट बहुत अच्छे हैं। एक फाइजर कंपनी का है, एक मैनकाइंड कंपनी का है। जो इनका प्राइस है, एक कोरेस DS सिरप 120 रुपये का है, अस्ताखाइन सिरप 80 रुपये का है। इनके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं, अच्छी कंपनी के हैं, काम अच्छा करते हैं। सूखी खांसी में भी अच्छा काम करते हैं, गीली खांसी में भी अच्छा काम करते हैं, खांसी बलगम की हो उसमें भी अच्छा काम करते हैं। बहुत बढ़िया सिरप है इनके यूज